बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप भाई सब खैर खैरियत से होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब कैसी खैर खैरियत से रखे, हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। तो आज भाई मेरे पास होंडा अकॉर्ड है 2015 मॉडल। इसमें ये प्रॉब्लम है, ना ही गाड़ी सेल्फ लेती है ना स्टार्ट हो रही है, सेल्फ भी नहीं ले रही, नो क्रैंक नो स्टार्ट। ये देख सकते हैं इसकी ये PRND की लाइटें भी ब्लिंक कर रही हैं। इग्निशन बंद किया, इग्निशन ऑन किया, देख रहे हैं, और उसके बाद इसका ये लीवर भी पीछे नहीं आ रहा। ये ब्रेक प्रेस की, ये देख सकते हैं ब्रेक लाइटें इसकी मैंने चेक की हैं, ब्रेक लाइटें इसकी ऑन हो रही हैं, लीवर भी पीछे नहीं आ रहा और ये लाइटें ब्लिंक कर रही हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो फॉल्ट था वो तो मैंने ट्रेस कर लिया। मैंने कहा चलो छोटी सी वीडियो बनाकर भाइयों से भी शेयर करता हूँ। तो मैं आपको बाहर की तरफ लेके चलता हूँ, जो फॉल्ट था वो मैं आपको दिखाता हूँ। इग्निशन ऑफ करते हैं। तो बाहर से वायर मैंने लगाई है, इग्निशन ऑन की है। ये P की लाइट अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आ गई है, देख सकते हैं। पहले P की लाइट भी नहीं आ रही, सारी लाइटें ब्लिंक आ रही थी। और ये लीवर भी अब वर्क करने लग गया है। हाँ जी, P की लाइट आ गई। अब हमारी गाड़ी भी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई है। पहले इस पर स्कैनर कम्युनिकेशन नहीं था कर रहा, स्कैनर भी जब इग्निशन ऑन करते हैं ऑटोमेटिकली स्पीड खुद ब खुद ऑटोमेटिकली इसने चेसिस नंबर रीड कर लिया। देख सकते अल्हम्दुलिल्लाह हमारा स्कैनर भी चलने लगा। पहले इंजन पे भी नहीं चलता था और गियर पे भी कम्युनिकेशन नहीं करता था। कंट्रोल जीरो में इंजन को करते हैं। डिफ़ॉल्ट कोड कम्युनिकेशन का ये देख सकते हैं, ये कोड है वो आ रहा है टेम्परेरी। इसमें एक दफ़ा वो सामान वगैरह मैंने कंप्यूटर वगैरह बाहर से खोला, ऐसे फिश वगैरह लगाए हैं, वो मैं कंप्लीट करता हूँ। फिर एक दफ़ा मैं आपको चेक करवा देता हूँ जो वायर मैंने लगाई है। अब हमारा अल्हम्दुलिल्लाह स्कैनर वगैरह भी चल गया। ये देख सकते हैं P की लाइट भी आ गई है, इग्निशन ऑन किया, देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट भी हो रही है। गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्टार्ट भी हो गई। ये देख सकते हैं अब लीवर भी वर्क कर रहा है। वो वायर मैं उतारता हूँ एक दफ़ा, फिर मैं चेक करवाता हूँ। ये वायर है जी, ये देख सकते हैं। ये दफ़ा मैं इसे उतारता हूँ, एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, एक सेकंड। ये वायर उतार दी मैंने, अब अंदर जाकर चेक करते हैं। लेकिन देख सकते हैं इसका लीवर भी वर्क नहीं कर रहा है। ब्रेक पैडल प्रेस किया, लीवर भी काम नहीं कर रहा।
एक दफ़ा वायर दोबारा लगाता हूँ फिर चेक करवाता हूँ। इग्निशन ऑफ किया, ये वायर है, ये मैं ज्वाइन करता हूँ, टेम्परेरी लगा लेते हैं। लगा दिए, मैं अंदर से चेक करवाता हूँ। ये देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह पी की लाइट भी आ गई है। तो ये फॉल्ट था दोस्तों। स्कैनर भी अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चलने लगा, फिर वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक किया करें, कमेंट्स किया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दिया करें। तो दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।